अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, क्या हाल चाल, ठीक हैं सब। लाइट गई हुई है, इधर अंदर काम हो रहा है। ये दीवार निकल दिया आज, ये कल कर गए थे। ये छाप लगाई जा रही है दीवार के लिए, प्लास्टर करने के लिए दीवार को। यहाँ भी अंधेरा है। सीनियर है फुल। इधर से ये काम मुकम्मल करेंगे तब तक छाप लग जाएगी और ये फिर इधर चले जाएंगे। ये हमारा सारा काम अल्हम्दुलिल्लाह चपटी मिसाल में बिल्कुल ठीक है, गुनिया में ठीक है। ये चपटी है, ये आप यहाँ पर रखें, बिल्कुल देखें। हर तरफ से एक ऐसी होगी। एल्युमिनियम की चपटियाँ इस्तेमाल कर रहे हैं हम। हम लोहे का गर्म लोहा इस्तेमाल करेंगे।
इसके साथ कॉर्नर बन जाते हैं, बिल्कुल साफ होते हैं। ये देखें, चेक करें। अब्बास साहब रेट में ये स्पंज इस्तेमाल किया जा रहा है। ठीक है जी, आपके साथ हाजिर नेक्स्ट वीडियो में।